इधर रची दो प्याली चाय, खानदानी दौलत धुएं में उड़ाए, बाहर निकले भाई की बुलेट पे हम सबको बोलते मियाँ भाई। नवाबों की बस्ती शेरों का है नाका, कुतुबुल्ला पर मेरा है इलाका, मलक पेट हो या तरनाका, हर तरफ मियाँ भाई का डाका। अन्ना या दो भाई सबको पिलाते हैं मीरानी चाय, नहीं पीते जी हम शराब भाई, हानि करे इसलिए भाई। सुनो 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 मलेश भाई, सुबह सुबह होना ना हरी भाई, पेट भर के डब्बे को निकले गुड़ गरम